दोस्तों ट्रेन जिसे बहुत से लोग यूज़ करते हैं ट्रैवल पर्पज़ के लिए। हर ट्रेन अपने अपने रूट पे बहुत से स्टेशन पर रुकता है और हर स्टेशन पे ट्रेन कुछ पैसेंजर्स को लोड करता है और कुछ पुराने पैसेंजर्स को अनलोड करता है। इंडिया में करीब 7,349 रेलवे स्टेशन प्रेजेंट है। पर क्या आप सभी जानते हो, पूरी इंडिया में नवापुर रेलवे स्टेशन ही एकमात्र ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसका आधा हिस्सा गुजरात में और आधा हिस्सा महाराष्ट्र में आता है। एक्चुअली जो ये स्टेशन है वो गुजरात और महाराष्ट्र के स्टेट बॉर्डर पे लोकेटेड है, इसके लिए इसका आधा हिस्सा गुजरात और आधा हिस्सा महाराष्ट्र में आता है। अगर आपको फैक्ट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी अमेजिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।